दोस्तों देखिए ये एंजल ग्राइंडर है। और ये मशीन में जो है बहुत ही ख़राब जो है आवाज़ आ रहा है जब इसको चलाते हैं। तो ये देखिए सप्लाई देंगे, सप्लाई दे करके चेक करेंगे। देखिए इसमें बहुत ही ज़ोर से जो है आवाज़ आ रहा है, कर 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 कर। और ये सामने का जो इसका जो गियर है इसको भी देख सकते हो, ये कभी कभी जो है अप डाउन हो रहा है और बहुत ही ज़ोर से आवाज़ कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए इस तरह से जो है जो साउंड होता है एंजल ग्राइंडर में, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये जो है सेक हो रहा है यहाँ पे, यानी कि ऊपर नीचे हो रहा है। तो एंजल ग्राइंडर में इस तरह का प्रॉब्लम जब होता है तो आप कैसे इसको रेक्टिफाई करेंगे। देखिए इसको जो है हम लोग को खाली ये जो हेड होता है इसको खोलना पड़ेगा यहाँ पे। तो दोस्तों देखिए वीडियो में बने रहिए। चैनल में अगर पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ जो है सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने का साथ साथ जो है ऑल बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो जो है आप लोग तक जो है हमेशा जो है पहुंचती रहे। तो ये देखिए इस चारों स्क्रू को हटा लेना है और ये हेड जो है इसका निकल आएगा। और यहाँ पे देख सकते हो एक गियर लगा हुआ है बड़ा वाला। तो ये देखिए ये गियर का नीचे एक बियरिंग जो है लगा होता है। तो इसको देखिए ये घुमा करके देख रहा हूँ यहाँ पे। तो ये बहुत ही ज़्यादा सेक हो रहा है यहाँ पे, यानी कि बियरिंग जो है हमारा ख़राब हो चुका है, उसका बॉल जो है ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए ये बियरिंग को आपको कैसे बदलना है। आपको पहली बार अगर आप खोल रहे हो तो आपको पता नहीं चलेगा इसके नीचे जो है एक बियरिंग लगा हुआ है। तो देखिए इसको निकालने से पहले जो है इसका अंदर देखिए आप मशीन को लीजिए। मशीन के अंदर भी देखिए एक छोटा सा गियर लगा हुआ है जो आर्मूचर का हमारे जो आर्मूचर होता है इसके साथ जुड़ा हुआ होता है। इसका जो टीथ होता है, टीथ थोड़ा सा आपको देख लेना है। तो ये देखिए टीथ अगर घिंचा हुआ है तो आपको जो है दोनों गियर को चेंज करना है। तो टीथ यहाँ पे जो है बिल्कुल सही है, यानी कि हमारे गियर जो है बिल्कुल सही है। प्रॉब्लम हमारे बियरिंग में ही है। तो इस तरह से एक जो 1 इंची का पाइप होता है इसको ले लेना है। और देखिए यहाँ पे फिटिंग होना चाहिए, अंदर नहीं जाना चाहिए, इसको ऊपर रहना चाहिए ये। और इस तरह से रख कर के हथौड़ी से जो है आराम से मारना है आपको। बीच में ही आपको ठोकना है बैलेंस ले करके। तो देखिए ये निकल चुका है हमारा। और ये देखिए इसका अंदर जो है बियरिंग है। और इतना ज़ोर से भी ठोकना नहीं है कि इसका जो एक्सल होता है ये साफ जो होता है इसका वो साफ जो है ख़राब हो जाएगा। आपको जो है बाद में लगाते समय अगर फिटिंग नहीं होगा तो आपको जो है दोबारा इसको सीरीज से जो है घिसना पड़ेगा। तो ज़्यादा यहाँ पे ग्रीस वगैरह गिर चुका है, इसको निकाल देंगे। तो देखिए बियरिंग को निकालने से पहले देखिए आप यहाँ पे बियरिंग को फंसाने के लिए एक लॉक होता है, इसको आपको ध्यान में रखना है। ये लॉक को निकालना है, नहीं तो आप ऊपर से ठोकते जाएंगे, आपका जो बियरिंग है ये निकल नहीं पाएगा। और आपका जो ये हेड का जो बॉडी है ये कस्टर का बना हुआ होता है, ये टूट जाएगा। ये चीज़ का ध्यान में रखना है। इसका अंदर एक लॉक होता है बियरिंग को पकड़ने के लिए। तो इस तरह से कोई भी पॉइंटेड प्लस जो प्लायर होता है इसका मदद से जो है इसको थोड़ा सा आप लूज़ करके जो है ये प्लायर का मदद से जो है सॉरी इस स्क्रू ड्राइवर का मदद से जो है इस तरह से खींच करके जो है ये बाहर चला जाएगा। उसके बाद देखिए ये बियरिंग जो है आराम से इस तरह से निकल जाएगा। बहुत ही लूज़ हो चुका है बियरिंग भी यहाँ पे। तो यानी कि देखिए आवाज़ कर रहा है। तो ये बियरिंग जो है पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, इसको चेंज करना ही पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे ये नया बियरिंग लगाएंगे। अगर बियरिंग का नंबर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 6201 जो बियरिंग होता है ये लगने वाला है यहाँ पे। तो ये देखिए बियरिंग जो है फिटिंग हो चुका है, इसको थोड़ा सा ठोक देना है अंदर और ये लॉक को लगा देना है यहाँ पे। तो देखिए अब ये हमारा जो लॉक है यहाँ पे लग चुका है। तो अभी बारी है इसका जो साफ़ हमने निकाला था, साफ़ को जो है यहाँ पे अभी बैठाना है। तो अगर आपके पास प्रेस मशीन वगैरह है तो आप जो है इसको आराम से निकाल सकते हो, आराम से लगा सकते हो। लेकिन प्रेस मशीन जो है सभी के पास नहीं होता है, हमारे पास भी नहीं है। तो इस तरह से इसको रख कर के जो है अभी हम लोग को जो है ऊपर तरफ से ठोकना है इसको। तो इसको ठोकने से पहले देखिए इसका जो ऊपर हमारे जो भी कोई भी ब्लेड वगैरह लगाने के लिए जो ये जो दो नट बोल्ट के जैसा दिया जाता है इसको कस लेना है थोड़ा सा, नहीं तो आपका थ्रेड जो है ठोकते समय जो है थ्रेड ख़राब हो जाएगा। और इसको इस तरह से रख करके आपको ठोकना है
ताकि आपका थ्रेड जो है बचा हुआ रहे। तो देखिए हमने इसको जो है पीट दिया है, आपको एडजस्ट कर लेना है, देख लेना है कहाँ तक ये जो है जाना है। आपको ऐसा नहीं है कि आप ठोकते जाएंगे। और उसके बाद जो है इस तरह से थोड़ा सा फिटिंग करके भी आपको देख लेना है घुमा करके। तो यहाँ पे क्या हो गया है, हमारे जो ये जो नट बोल्ट हमने लगाया ऊपर, तो इसको लगा करके हमने हैमर से मारा है, तो थोड़ा सा टाइट हो चुका है यहाँ पे। तो कोई बात नहीं है, दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। इसका जो चाबी होता है, चाबी से जो है ये नट बोल्ट को आप 2-3 बार दाएं बाएं इस तरह से अगर घुमा देंगे तो ये बिल्कुल फ्री हो जाएगा। उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो इसके लिए हमने जो है ये नट बोल्ट को पहले लगाया है ठोकने से पहले। तो ये देखिए हमारे मशीन जो है पूरी तरह से जो है रेडी हो चुका है यहाँ पे। तो फाइनल जो है हमको इसको जो है टेस्ट करना है चला करके। तो देख सकते हो मशीन जो है बहुत ही स्मूथ यहाँ पे चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि हमारे जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। तो इस तरह से जो भी एंगल ग्राइंडर होता है दोस्तों, इसका जो साउंड होता है उसको जो है आप इस तरह से जो है सॉल्व कर सकते हो। वीडियो